जट साहब, निकाह होना सी हो गया, पर जो मर्जी निकले। नहीं नहीं, जाना नहीं, जाना नहीं, जाना नहीं। हाँ। नहीं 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 नहीं, किस तरह क्यों बोल रहे, किन्ने बोले है? किन्ने बोले है? किसने बोला ये? मेरे बंदे ने, अली ने बोले है। अली ने बोले, अली तू ही बोले, अली मारो ठुड्डे। ठुड्डे ही मारो, इलू ठुड्डे ही मारो। मैं नहीं क्या, बकवास बंद कर। तू बकवास बंद कर, मैंने नहीं कहा, बकवास बंद कर, मैंने नहीं कहा। ये अली नहीं कहा। हाँ जी। गला खराब। नहीं, इसके मुंह से बोल दे 3 दफा कबूल है। या वॉइस में कह दो 3 दफा कबूल है बस। यार सारे छोड़ो। नहीं यार, वॉइस में सिर्फ 3 दफा कह दे कबूल है, कबूल है, कुछ नहीं कहेंगे हम। रूम खेलते हैं, मैं कहता हूँ रूम लगा ले। यार रूम लगा लेते। पहले वॉइस में उसे कह 3 दफा कबूल है, नहीं नहीं भाई। यार आ तो गल नहीं है काज है पता। चल ठीक है, ओके।